आरसीएम दोस्तों, मैं लेके आई हूँ एलोवेरा जूस, जिसमें 3 पोषण तत्व हैं। आंवला, सी बकथॉर्न और एलोवेरा। ये 3 चीज़ें इसमें पड़ी हुई हैं और इसके बारे में बताऊंगी। सबसे पहले बताऊंगी एलोवेरा के बारे में। पहला, पाचन में सहायता करता है। दूसरा है शरीर के हाइड्रेशन लेवल को बनाए रखता है। तीसरा है एलोवेरा में कई सारे पोषण तत्व हैं। और चौथा है त्वचा की नमी को प्रदान करता है। और पांचवा है कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम रखता है, जिससे हमारा हृदय अच्छा रहता है। और छठवा है गठिया वायु जैसी स्थिति में सहायता देता है। सातवां है लीवर को स्वस्थ रखने में सहायता करता है। ये एलोवेरा के फायदे हैं। दूसरा फायदा है आपको आंवला का रस हमारे पाचन तंत्र में सुधार करता है। आंवला का रस विटामिन सी से भरपूर है। तीसरा है वो वजन घटाने में भी मददगार है। चौथा फायदा है आंवला एनीमिया में भी फायदेमंद है। पांचवा है खून साफ रखने में मददगार है। और सी बकथॉर्न के फायदे बताऊंगी। इसके भी फायदे 5 हैं। पहला है आपकी त्वचा की रक्षा करता है। दूसरा है हृदय को स्वस्थ रखने में मदद देता है। तीसरा फायदा है इसका सूखी आँखों का इलाज कर सकते हैं। और चौथा है बालों की गिरावट को रोकने में मदद करता है। पांचवा है आपकी जो लीवर की सहायता भी कर सकता है। तो ये अगर हम सवेरे सवेरे एक ढक्कन 30 ml गर्म पानी खाली पेट सुबह सुबह, तो हमें बहुत सारी बीमारियों से छुटकारा मिल सकता है। तो ये हमें डेली लेना है और लोगों को भी बताना है। अगर बच्चा है तो उसे आधा ढक्कन दें और बड़ा है तो एक ढक्कन उसे पिलाएं ज़रूर। तो जय आरसीएम। मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें, लोगों को भी शेयर करें। धन्यवाद।